Hello students, I am Sudhir Tomar. Today we are going to study our next poem from our textbook in English, Beehive. The name of the poem is Rain on the Roof, composed by Korsky. Through this poem, the poet tells us about his feelings and dreams whenever he listens to the patter of the rain. इस कविता के माध्यम से कवि हमें अपनी भावनाओं और स्वप्नों के बारे में बताता है जब कभी भी वह वर्षा की जो साउंड है उसे सुनता है. Let's see the stanzas. When the humid shadows hover over all the starry sphere and the melancholy darkness gently weeps in rainy tears, what a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. When the humid shadows, humid nami, shadows परछाइयाँ means बादल, hover मंडराना, जब भी पानी से भरे बादल उस सितारे रूपी क्षेत्र पर मंडराते हैं. सितारे रूपी क्षेत्र मीन्स आकाश पर मंडराते हैं. एंड द मेलनकली डार्कनेस, मेलनकली सैडनेस और उदास डार्कनेस, उदास जो अंधेरा है, जेंटली वीप्स बड़ा धीरे से रोता है. इन रेनी टीयर्स वर्षा रूपी आंसुओं के रूप में. व्हाट अ ब्लिस टू प्रेस द पिलो ऑफ ए कॉटेज चैम्बर बेड, कवि को बड़ा ही आनंद आता है. ब्लिस जॉय, काफ़ी आनंद महसूस करता है, प्रसन्नता महसूस करता है कवि जब वह झोपड़ी नुमा चैम्बर में रखे बेड पर जो पिलो है, तकिया है, उसे प्रेस करता है और अपने सिर के ऊपर जो सॉफ्ट रेन है उसकी साउंड को लेटे हुए सुनता है. Every tinkle on the shingles has an echo in the heart, and a thousand dreamy fancies into busy being start, and a thousand recollection weave their air threads into woof as I listen to patter of the rain upon the roof. Every tinkle on the tinkle drop बूंद on the shingles ये रेक्टेंगुलर वुडन टाइल्स होती हैं जो छत पर लगाई जाती हैं. प्रत्येक बूंद ऑन द शिंगल्स, जो शिंगल्स मीन्स उन टाइल्स पर पड़ती हैं, हैज़ एन इको इन द हार्ट, कवि के मन में, कवि के हार्ट में वो एक गूंज पैदा करती हैं. एंड ए थाउजेंड ड्रीमी फैंसीज इनटू बिजी बीइंग स्टार्ट, और हजारों ड्रीमी स्वप्नमय फैंसीज, कल्पनाएं, इनटू बिजी बीइंग स्टार्ट, वे कवि के मन में आनी शुरू हो जाती हैं. एंड ए थाउजेंड रिकलेक्शंस weave their air threads into woof as I listen to the patter of the rain upon the roof. और हजारों स्मृतियाँ, रिकलेक्शन स्मृतियाँ अपना ताना बाना बुनती हैं. into woof, woof करघा, जैसे रस्सी करघे से लिपटती है, ऐसे ही जो कल्पनाएं हैं वे कवि के मन में लिपटती रहती हैं, मीन्स इकट्ठी होती रहती हैं. जैसे ही आई लिसन टू द पैटर, आई यानी कवि जो है वह सुनता है, टू द पैटर ऑफ द रेन, रेन की साउंड को, अपॉन द रूफ, छत के ऊपर. नाउ इन मेमोरी कम्स माई मदर एज शी यूज्ड इन ईयर्स अगोन टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीमर्स एर शी लेफ्ट देम टिल द डॉन. ओ आई फील हर फॉन्ड लुक ऑन मी एज आई लिस्ट टू दिस रेफरेन विच इज प्लेड अपॉन द शिंगल्स बाय द पैटर ऑफ द रेन. नाउ अब मेरी मदर मीन्स कवि की जो मदर है वह कवि की स्मृति में, मेमोरी में आती हैं. एज शी यूज्ड इन ईयर्स एगोन, एगोन मीन्स एगो, जैसे कि वह सालों पहले थी. टू रिगार्ड द डार्लिंग ड्रीमर्स, यानी सालों पहले ध्यान करती थी. रिगार्ड यहाँ ध्यान करना. द डार्लिंग ड्रीमर्स मीन्स बच्चों पर, मीन्स कवि और उनके भाई बहन, उन पर रिगार्ड करती थी, उन पर ध्यान देती थी. बिफोर शी लेफ्ट देम, उन्हें सुबह तक, टिल द डॉन मॉर्निंग, टिल द डॉन, सुबह तक उन्हें छोड़कर जाने से पहले जिस प्रकार वह ध्यान करती थी उन बच्चों का, वो कवि को वह याद आता है. वो आई फील हर
look on me, जैसे ही मैं, as I listen to this refrain, here refrain means voice of rain, रेन की आवाज़, जैसे ही मैं इस वर्षा की आवाज़ को सुनता हूँ, आई फील, मैं महसूस करता हूँ, हर, उनका, फोन यानी अपनी मदर का फोन लुक, प्यार भरी नज़र ऑन मी, जो मेरे ऊपर होती थी, विच इज़ प्लेड अपॉन द शिंगल्स बाय द पैटर ऑफ द रेन, विच इज़ प्लेड, जो प्लेड होती है अपॉन द शिंगल्स, उन रेक्टेंगुलर वुडन टाइल्स पर, बाय द पैटर ऑफ द रेन, रेन की जो बारिश की जो बूंदें हैं उनकी साउंड से. स्टूडेंट्स, वी हैव स्टडीड our poem Rain on the Roof. In the next video we will study our next chapter. Till then, thank you. Have a nice time.